So it was my first attempt and the question was which is your favorite season? थर्ड राउंड होता है हमारा वर्चुअल राउंड ड्यू टू विच माई ऑल द आंसर्स गॉट स्पॉइल्ड. Hello everyone, welcome back to my channel or welcome to my channel. My name is Tina Sonar and hope you guys are doing well. So thumbnail देख के आप लोगों को पता चल ही गया होगा that this video is all about my cabin crew interview experience with Indigo airline. So it was my first attempt and the venue was at Sarovar Hotel of Siliguri and the timing was 11 a.m. to 2 p.m. तो मैं सुबह उठ के चली गई थी वेन्यू में और मैं पहुंच चुकी थी वहाँ पे 9:30 को. एंड जब मैं वहाँ पे पहुंच चुकी थी देयर वर ऑलमोस्ट 8 to 9 गर्ल्स प्रेजेंट. तो ये देखे मुझे थोड़ी सी तसल्ली हुई कि यार चलो थोड़ा सा जल्दी पहुंच गए. एंड आई बिलीव जो सीरियल नंबर हमें मिलता है जो मैंने सुना था जो हमें रिज्यूम में लिखना पड़ता है और उसी नंबर का अकॉर्डिंग हमें HR बुलाते हैं. एंड आई गॉट माई सीरियल नंबर एंड दैट वॉज 17. तो फर्स्ट राउंड था GD राउंड. तो उन्होंने 10-10 लड़कियों की ग्रुप बना के हमें अंदर बुलाया. एंड दो मैम थी जो इंटरव्यू ले रही थी. दूसरी मैम ले रही थी 1 से 10 तक एंड दूसरी मैम ले रही थी 11 से 17 तक. So she asked the same question to everyone and the question was which is your favorite season and everyone gave their answer. एंड मेरा नंबर आया एंड मेरा नंबर था शायद 5 और 6 में, 5th और 6th में. एंड आई गेव माई आंसर दैट गुड मॉर्निंग मैम माई फेवरेट सीजन इज़ दिस. एंड गाइस ये बात नोट डाउन कर लेना कि अगर इंटरव्यूअर आपसे कुछ अलग क्वेश्चन पूछ रहे हैं दैट इज़ नॉट रिलेटेड टू योर इंट्रोडक्शन देन प्लीज़ डोंट गिव योर इंट्रोडक्शन टिल दे आस्क फॉर इट. क्योंकि हमारे ग्रुप में एक लड़की थी जिसने अपना आंसर शुरू किया था कि लाइक गुड मॉर्निंग मैम माई नेम इज़ दिस. तो मैम ने उससे बोल दिया कि यू कैन स्टार्ट योर आंसर डायरेक्टली, नो नीड टू गिव योर इंट्रोडक्शन. तो उसके बाद हमें पता चला कि ओके सो ऐसे होता है. तो मैंने भी अपना आंसर दिया कि हेलो गुड मॉर्निंग मैम माई फेवरेट सीजन इज़ दिस. एंड वो राउंड ख़त्म हो गया एंड मैम ने ऐसे किया लाइक she took everyone's resume aside and she told that okay ladies you all can leave for the day. And I thought yaar shit yaar first attempt tha and first round mein hi I got rejected. But she said that one more girl was there and her name was Jakia. She said that Jakia and Tina you all may wait for the next round that is your BMI round. तो we thought that okay चलो एटलीस्ट फर्स्ट राउंड भी क्लियर. तो BMI राउंड जो मैम लेती थी वो मैम तभी तक नहीं पहुंची थी एंड दैट टाइम आई वेंट टू द वॉशरूम. जब वो मैम ने मेरा नाम बुलाया आई वॉज इन द वॉशरूम एंड सम गर्ल्स टोल्ड दैट आर यू टीना. Yes, and she said that like ma'am was searching for you for your BMI round. So I knocked the door and asked ma'am that ma'am did you call me? Actually I was in washroom. तो BMI जो चेक करती है वो मैम ने कहा कि ओके टीना वेट आउटसाइड आई विल कॉल यू आफ्टरवर्ड्स. तो उन्होंने बुलाया. सी चेक आवर हाइट वेट एंड स्कार्स कि आपके हाथ के स्लीव से इधर तक आपका वो हाथ पूरा चेक करती है. एंड मेरा पैर चेक नहीं किया उस दिन. सी चेक माई हैंड्स एंड देयर वर ओनली बिट ऑफ स्कार्स. आई होप आप लोगों को नहीं दिख रहा होगा. तो मैंने कहा कि मैम द ऑयल स्पिल्ड आउट ऑन माई हैंड. तो सी सेड दैट ओके यू कैन गो फॉर द थर्ड राउंड. तो ऐसे करते करते मेरा सेकंड राउंड भी क्लियर हो चुका था BMI राउंड. मुझे ना डर था ये मेरा ये फोरहेड में जो ये बचपन में जो मैं गिरी थी आई वॉज वरीड ऑफ इट कि लाइक अगर मैं BMI राउंड में रिजेक्ट हो गई तो मे बी दिस विल बी द रीज़न. बट मैम ने उतना गौर से चेक नहीं किया. मे बी शायद थोड़ा कंसील हो गया था. एंड देन से थर्ड राउंड होता है हमारा वर्चुअल राउंड जो कि लैपटॉप में स्क्रीन में एक HR सर थे. तो लाइन बाय लाइन उन्होंने जो लड़की सेकंड राउंड क्लियर कर चुकी थी उनको बुलाया जाता है थर्ड राउंड के लिए. तो मुझे वहाँ पे बुलाया गया एंड ही आस्क्ड मी दैट नो फर्स्ट आई did some greetings to him like good morning sir my name is Tina Sonar like this. And he said that okay Tina tell me the situation which you faced was a challenging for you like a challenging situation you faced in your life. तो मैंने ना ऐसे कहते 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 मैंने वहाँ पे गलती कर दिया ड्यू टू विच माई ऑल द आंसर्स गॉट स्पॉइल्ड.
मैंने क्या कर दिया, मैंने एक ही वर्ड और एक ही सेंटेंस को मैंने 2 बार से ज़्यादा रिपीट कर दिया। ऑल्दो दैट वाज फाइन, पर मैंने कहाँ पे मिस्टेक कर दिया, आई यूज दैट टू वर्ड विच वॉज सोशल एंजाइटी। उसका वजह से खल्लास। मैं आज घर मतलब मेरा इंटरव्यू था कल, आज मैं ऐसे फ़ोन देखते देखते मैं सोच रही थी कि ओ शिट टीना, तूने तो कल आंसर पे तूने सोशल एंजाइटी वर्ड यूज़ कर दिया विच वॉज डीमेरिट फॉर मी एज वेल एज फॉर द एयरलाइंस, क्योंकि उन्हें ऐसे लोग नहीं चाहिए जो सोशल एंजाइटी से मतलब फेस करते हैं। एंड आई एक्चुअली डू नॉट हैव सोशल एंजाइटी फॉर श्योर। लेकिन तभी क्या हो गया ना, आप जवाब देते जा रहे हो, देयर वॉज अ लॉट ऑफ आंसर्स इन माई माउथ, बट एट दैट टाइम माई माइंड गॉट ब्लैंक और मैंने अपने मुंह से निकाल दिया सोशल एंजाइटी। एंड देन ही सेड लाइक ओके टीना, थैंक यू कैन गो। एंड देन उसके बाद हमें 30 मिनट्स ऐसे उन्होंने हमें बाहर वेट कराया। एंड एचआर मैम ने सबके रिज्यूमे से नाम लेते लेते उन्होंने बुलाया एंड मेरा नाम भी बुलाया। एंड देन शी सेड कि लाइक वी आर सॉरी लेडीज, वी कांट सेलेक्ट ऑल द कैंडिडेट्स, you all can leave for the day and you can give another try and improve your communication। तो हमने कहा कि चलो एटलीस्ट इट वॉज माई फर्स्ट अटेम्प्ट एंड ओके टीना यू रीच्ड टिल थर्ड राउंड, एटलीस्ट मुझे पता चला कि चलो कैसा होता है, क्या होता है, व्हाट टाइप ऑफ क्वेश्चंस टू बी आस्क। तो मैं वेन्यू से निकली, मैं लिफ्ट में चढ़ी, आई कॉल्ड माई डैड की लाइक पापा ऐसा ऐसा, आई कैन नॉट सेलेक्ट, आई गॉट रिजेक्टेड इन थर्ड राउंड। And then he said like no worries, don't get frustrated, you have enough time, you can give a more try, don't get frustrated and do not lose hope, we are always with you, give another try, if you do not get selected in second also then no worries, you can give more and more try. So I tell you guys, do not tailor those qualities which will be demerit for you as well as for the airline. So do not lose hope, and I did this mistake and it is true that we learn by our mistakes and I will try to rectify on it। भाई थोड़ा डिस्टर्ब कर रहा था, आई मुझे लगा आप लोगों को शायद आवाज़ आया एंड आई एम सो सॉरी फॉर दैट। एंड ऑल आई कैन से दैट गर्ल्स डू नॉट लूज होप, क्योंकि वेन्यू पर ऐसी भी लड़कियां थी जो who has given more than 15 and 16 tries, इसलिए यू कैन गिव यू 99%, लेकिन वो 1% ऊपर वाले के हाथ में छोड़ता है ना, बिकॉज उनके बिना तो एक पत्ता भी नहीं हिलता। तो व्हाट इज़ दैट लाइक, ओके। सो कभी कभी हाँ किस्मत के ऊपर भी होता है, लाइक इफ़ इवन इफ़ यू गिव हर 100%, लेकिन अगर आपका वो किस्मत में नहीं है देन वी डोंट गेट इट। वो बात मुझे कल रियलाइज़ हुआ, क्योंकि ऐसा लगता है जब आप आंसर देते हो यू फील लाइक अरे यार आई हैव सेड एवरीथिंग, लाइक मैंने तो सब कुछ ठीक ही से कहा, बट देन ऑल्सो आई डोंट नो वेयर आई लैक। सो ऑल आई कैन से इज डू नॉट लूज होप, कीप ऑन ट्राइंग, क्योंकि कभी ना कभी भगवान ज़रूर देखेंगे एंड यू गाइस विल गेट सेलेक्टेड एंड आई होप दैट आई विल बी सेलेक्टेड सून एंड आई विल अपलोड all the videos related to cabin crews। Bye bye।